नमस्कार दोस्तों, YouTube में आपका स्वागत है। मैं हरिंदर मैकेनिक। एक मेरे पास एक ड्यूट गाड़ी आई है हीरो कंपनी की। उसे जब स्टार्ट कर रहे हैं सेल्फ मार के तो उसमें अजीब सा आवाज़ सुनाई दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि करंट आवाज़ कर रहा है। अब इसे खोलते हैं, देखते हैं कि क्या इसमें प्रॉब्लम है, फिर बताते हैं आपको। इसका क्लच खोलते हैं, फिर दिखाते हैं आपको क्या प्रॉब्लम है। इसका क्लच खोल दिए हैं, अभी देखते हैं इसमें क्या हुआ है। ये हमारा क्लच कवर है, किक रैचिट, और पंखी है जो इंजन को ठंडा करता है। ये इसी का नट जो है ढीला हो गया था, इसके लिए ये आवाज़ कर रहा था बहुत ज़्यादा। ये कोई मैकेनिक खोला था इसको, और वो जो है कि फुल टाइट नहीं हो पाया था, इसके लिए जो है कुछ दिन गाड़ी चल के ढीला हो गया। सर्विसिंग हुई थी 3-4 दिन पहले, कस्टमर बता रहे थे। अभी इसको नट जो है टाइट करेंगे, फिर देखते हैं कि आवाज़ ख़त्म हुआ कि नहीं, फिर आपको दिखाएंगे। बस हो गया। फायरेस करो गाड़ी। ये स्कूटी हमारी स्टार्ट हो गई। अब वो जो पहले आवाज़ दे रहा था गाड़ी, अब वो आवाज़ ख़त्म हो गया। इसी तरीके से अगर कोई ऐसा गाड़ी आए तो आप भी खोल के इसे सही कर दें।